दुनिया की 3 ऐसी जगह है जिनके ऊपर से कोई प्लेन नहीं उड़ता है। सरकार ने इन जगहों को नो फ्लाई जोन घोषित कर रखा है। क्या आप जानते हैं भारत का भी एक ऐसा स्थान है जिसके ऊपर से आज तक कोई हवाई जहाज नहीं गुजरा है? ये जगह कौन सी है चलिए जानते हैं। इस लिस्ट में पहले नंबर पर है तिब्बत। इस क्षेत्र की औसत ऊंचाई 16,000 फीट है और यहाँ प्लेन के इमरजेंसी लैंडिंग के लिए भी कोई जगह नहीं है। इसी कारण इसके ऊपर से कोई प्लेन नहीं उड़ता है। दूसरे नंबर पर आता है माचू पिच्चू। ये दक्षिण अमेरिका में है जो दुनिया के 7 अजूबों में भी शामिल है। हवाई जहाज से होने वाले हवा में प्रदूषण के कारण इस जगह को भी नो फ्लाई जोन घोषित किया गया है। तीसरे नंबर पर आता है ताजमहल। भारत के आगरा में स्थित ये दुनिया की सबसे खूबसूरत धरोहर है। ताजमहल को देखने आने वाले लाखों लोगों की सुरक्षा के लिए इसे 2006 में नो फ्लाई जोन घोषित किया गया। वीडियो पसंद आई सब्सक्राइब करें।